जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाता है आज उसका पापड़ बनने वाला है। आओ देखते हैं। तो बताऊं इनमें से कौन सी गाड़ी चोरी की है? गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले ना चोरी की गाड़ी। क्या मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती मान लिख। यही तो देखा दोस्तों, यही थी